अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त भाई खैर खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल सेगडा शीप फार्म पे वेलकम करता हूँ। अच्छा जी, एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मैं हाजिर हुआ हूँ। इस वीडियो में आपको मैं इंशाल्लाह बताऊंगा, मैंने हमेशा जो है ना आपके साथ अपना एक्सपीरियंस ही शेयर करना है। और इंशाल्लाह जो मतलब कि खोया, जो मतलब कि पाया, वो सारा जो है ना जो है ना मैंने वो करना है। ये नहीं कि इधर उधर की बातें, और वो अपना एक्सपीरियंस जो है ना वो मैंने इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करना है कि कौन सी मैंने गलतियाँ की हैं, कौन सी नहीं की। खैर वो पिछली भी एक वीडियो इस चीज़ के ऊपर हम बना चुके हैं। ये जो वीडियो है ना, ये मैं आपको इनके बताना चाहूँ कि आपने कौन सी ब्रीड पे काम करना है, क्या काम आपने फार्मिंग में करना है, क्या काम जो है ना आपने नहीं करना। तो आपसे गुजारिश है, वीडियो आपने एंड तक ज़रूर देखनी है। अभी जो है अल्हम्दुलिल्लाह सुबह मतलब कि अभी तो तकरीबन 9 ही बज रहे हैं। तो अभी जो है ना से लूसन जो है ना ये बच्चा हुआ है। ये जो है ना नीचे वाला जो है ना साइड वो बची हुई है, मिसा शिसा इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह खा लिया हुआ है। माशाल्लाह कमेंट भी आपने ज़रूर करना है। तो अभी जो है ना वीडियो का आगाज़ करने लगे हैं वीडियो का। तो दोस्तों, आपने फार्मिंग में कौन कौन सी गलतियाँ नहीं करनी, वो जो है ना मैंने आपको यानी कि वो करना है। और काफ़ी दोस्तों को जो है ना मतलब के कमेंट्स वगैरह होते हैं, मैसेज पर्सनली करते रहते हैं कि भाई किस ब्रीड से जो है ना हम काम स्टार्ट करें, कौन सी ब्रीड जो है ना हम मतलब उसके ऊपर फोकस करें और उस पर जो है ना काम करें। तो भाई आपने जो है ना 60% 70% प्योर जो है ना कजले पे काम करना है। 80% मिल जाए, 90% में मिल जाए वो भी ठीक है। 100% प्योर कजली एक तो आसानी के साथ आपको नहीं मिलेगी और उस क्वांटिटी में नहीं मिलेगी। और दूसरी बात कि उस पे आप काम भी ना करें अगर न्यू का आप यानी के मतलब के फार्मर हैं तो, क्योंकि वो ब्रीड जो है ना थोड़ी सेंसिटिव है, वो थोड़ी वीक भी रह जाती है। और उसके ऊपर खैर वो एक्सपीरियंस आपका जब होगा दूसरी ब्रीड्स को लेके, तो आप इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता जो है ना इसको इसके ऊपर खुद ब खुद जो है ना ये काम आप करेंगे। अच्छा जी, काफ़ी टाइम से जो है ना मैं देख रहा हूँ कुछ फार्मर हजरात इस तरह की चीज़ें खरीद रहे हैं कि जो कि कल को उनको जो है ना उन्होंने फ़ायदा नहीं देना। तो मतलब इधर उधर जो है ना सारा वो देखता रहता है। तो आपने ऐसी ब्रीड नहीं लेनी भाई, ये आपको क्लियर मैं कर दूं। जो आज आपको 28 30 32 हज़ार की खुद जो है ना ब्रीडर मादी मिल रही है, तो आप खुद बताएं मुझे उसका आप मतलब कि बच्चा कल को कितने का सेल करेंगे। फॉर एग्जांपल एक मेल बच्चा सेल होता है, मेल बच्चा मार्केट में आजकल लोग जो है ना, लोगों को छोड़े अपना मैं बता देता हूँ, 2.5 मंथ से लेकर 3 4 महीने तक जो है ना मैं सेल करता हूँ। 2 महीने का बच्चा भी है ना वो भी मैं सेल नहीं करता, क्योंकि जो उसका हक है, रिस्क जो है ना वो अल्लाह पाक की ज़ात ने देना है। जब 5 महीने पेट में और 2 महीने वैसे यानी कि बंदा वो करके 7 महीने का वो प्रोसीजर करके उसको सेल कर रहे हैं, तो 20 दिन 25 दिन महीना और बंदा वेट कर ले उसका कोई नहीं होता। वो बच्चा बच्चा जो है ना एक तो कुछ ग्रोथ बेहतर कर जाता है, दूध माँ का ज़्यादा पी लेता है। और जब मज़े की बात कि जब अगले बंदे के पास जाता है, वो बंदा मुतमईन होता है कि यार उसने भी बेचारे ने पता नहीं किस किस जो है ना उसने वो करके पैसे मतलब कि किए होंगे। कोई बेचारा 20 हज़ार किसी की तनख्वाह है, किसी की 30 हज़ार, किसी की 50 हज़ार है, किसी की लाख है। तो मतलब लोगों ने इस तरह से करके ना थोड़े थोड़े, आजकल आपको पता है महंगाई का दौर है, हर किसी के अखराजात वगैरह भी बहुत ज़्यादा है। तो अल्लाह पाक सबके ऊपर रहम करे अपना। इस वजह से जो है ना मतलब कि लोगों ने थोड़े थोड़े करके पैसे जमा करके जो है ना एक जानवर खरीद रहे होते हैं, तो ताकि उनके पास चीज़ जाए, वो ग्रोथ भी करे, ताकि उनका शौक जो है ना वो बढ़े, ना के काम हो। तो इन चीज़ों के ऊपर जो है ना मैं वो कर रहा हूँ कि अगले के पास जब वो चीज़ जाए तो वो ग्रोथ करने वाली हो, ताकि उसको जो है ना किसी किस्म की जो है ना वो रुकावट ना हो। एक बुनियाद मजबूत होती है ना, एक चीज़ चीज़ जो भी है, बुनियाद उसकी मजबूत हो तो आगे जो है ना आप उसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है ना बिल्डिंग जो है ना वो आप खड़ी कर सकते हैं। तो यही बात है, मतलब कि बच्चे ने जब उसकी बुनियाद बेहतर होगी, मजबूत होगी, उसने दूध ज़्यादा पिया होगा, तो कल को जो है ना वो अच्छी ग्रोथ कर पाएगा। और कस्टमर जो भी है उस बंदे का एक तो हलाल शौक है, वो खुद ब खुद ऑटोमेटिक वो प्रमोट होगा एक जानवर से, वो मतलब कि वो मुतमईन होगा, आगे जो है ना ज़्यादा क्वांटिटी पे काम करेगा, या कुर्बानी के लिए भी वो कर रहा है तो खैर अगले के पैसे की जो है ना बनाओ ख्याल करे। तो ये सारी बात निकलने का ये मकसद ये है कि फॉर एग्जांपल आपके पास एक मेल बच्चा उसका पैदा हो जाता है उस ब्रीड का, आप कितने का सेल करेंगे? 20 हज़ार, 25 हज़ार, 28 हज़ार? मुश्किल से 28 हज़ार बहुत ज़्यादा मुश्किल है, वो भी ऑनलाइन आप सेल कर लें तो मंडी में यही 24 25 हज़ार 22 हज़ार का सेल होना है, जिसकी आपने 28 30 32 हज़ार की ब्रीडर मादी खरीदी होगी, 8 महीने 10 महीने 12 महीने की। तो इस तरह की उस ब्रीड के ऊपर आपने काम बिल्कुल भी नहीं करना। फॉर एग्जांपल आपको मैं वो बता दूं, एक ब्रीडर मादी जो है ना उसका 14 महीने का मतलब कि इनका मतलब कि साल होता है।
जब भेड़ जो है ना 5 महीने से लेकर 5 महीने से एक दो दिन पहले भी बच्चा दे देती है, लेकिन मेरा इस तरह का एक्सपीरियंस नहीं हुआ। पूरे 5 महीने का एक्सपीरियंस हुआ है, पूरे मतलब 5 दिन 5 महीने पूरे हुए हैं। और 5 में ज़्यादा से ज़्यादा 5 महीने और 9 या 10 दिन का एक्सपीरियंस मेरा हुआ है। ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना मेरी भेड़ ने इतना टाइम लिया है। 5 महीने में चलें भेड़ बच्चा देती है, उसके बाद कम से कम भेड़ें जो है ना, मेरे पास एक ऐसी भेड़ थी, अब तो मर चुकी है, वो 26 दिन के बाद जो है ना वो क्रॉस हो जाती थी बच्चा देने के बाद। और अमूमन जो है ना आप टाइम लगा लें, मतलब 45 दिन तक जो है ना भेड़ क्रॉस हो जाती है। तो मतलब कि मेरी अभी तबीयत थोड़ा ठीक नहीं है, तो अल्लाह पाक रहम करे, लेकिन फिर भी जो है ना ये देखें पसीना वगैरह आ भी रहा है, तो फिर भी जो है ना मैं वीडियो यानी कि बना रहा हूँ कि यार लोगों को जो है ना भला हो जाए। तो आप 1.5 महीने लगा लें, 5 महीने और 1.5 महीने, 6.5 महीने और 6.5 महीने, कितने हो गए? 13 महीने। आप फिर भी 15-20 दिन ऊपर लगा के ब्रीडर आपके पास नहीं है, वैसे ही जानवर को कोई मसला मसाइल हो जाता है, 14 महीने का आप साल लगा लें। 14 महीने के मतलब कि 2 दफ़ा आपने बच्चे देने हैं। चलें आप जो है ना 7 महीने का प्रोसीजर लगा लें। 7 महीने तक जो है ना आपने भेड़ को जो है ना वो खिलाना है, उसके बच्चे को जो है दूध वगैरह पीना है, वो भी थोड़ा बहुत जो है ना 20 दिन के बाद 18 दिन के बाद खाने जोगा हो जाएगा। एक भेड़ का आप 5 महीने के चलें वो करें, ऊपर से वाले 2 महीने भी आप निकाल लें। 5 महीने में आपकी भेड़ कितना खा जाएगी? कम अज़ कम 12 से 14,000 15,000 आराम से खा जाएगी। हमारे पास जो है ना एक भेड़ खा रही है 5 महीने का, जो मैंने मतलब कि माड़ा मोटा हिसाब किया। बाकी ना मेरे पास कोई आजकल हिसाब है, आज तक मैंने कोई हिसाब नहीं किया कितने मतलब कि मेरा डेली का एक्सपेंस है। ये बस घास एक इकट्ठा आता है, उसका वो होता है कि यार डेली का नहीं इतना बनता है, तो उसको मैं देने पड़ते हैं। बाकी ना कभी इनके काउंट किया है कि मतलब इसका वज़न कितना है, कितना घास खा रही है, कितना मिसा खा रही हैं। माड़ा मोटा जो है ना मतलब कि मैंने ये भी आज से 7-8 महीने पहले कोई हिसाब किया था, उसका जो है ना मैंने वो किया हुआ है। तो इतना जो है ना 5 महीने का भेड़ खा जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल एक भेड़ मतलब कि 15,000 हमारे पास खा रही है, 12,000 खा रही है, चले यहाँ पे मिसा भी सस्ता है। तो यकीन करें कोई कोई ऐसे यानी कि बंदे हैं जिनके पास बेचारों के पास 3100-3200 रुपये मन मिसा भी मिल रहा है, जो कि हमें 1,000 रुपये मिल रहे हैं। आप चलें आप जो है ना 12,000 हमारा लगा रहे हैं, अपना जो है ना आप 16,000 आप लगा लें, 16,000। एक आपके पास बच्चा जो है ना पैदा हो रहा है, जो कि आपने 24 से 28,000 का सेल करना है। आप बताएं कितना जो है ना आप उसमें प्रॉफिट कमा लेंगे। और प्रॉफिट के साथ साथ एक ऐसी चीज़ जो है ना आपने वो करनी है कि कल को अल्लाह ना करे मौत फौत भी है, उस जानवर को कोई मसला मसाइल हो जाए, वैक्सीन भी है, मतलब डिवॉर्मिंग भी है, आइवरमेक्टिन ये वाले इंजेक्शन भी हैं, ऊपर नीचे अल्लाह ना करे जानवर को कोई मसला भी हो जाए, आप 5 महीने में एक जानवर से 10 से 12,000 कमा लें। उसके मतलब कि वो भी कुछ जानवर को ना हो तो कोई मसला नहीं है। ये इसके अंदर कोई मैंने जो है ना वो मतलब कि नहीं लगाई इंजेक्शन वगैरह, ये इस तरह का कोई एक्सपेंस नहीं लगाया। वहीं पे आप मतलब कि एक ऐसी ब्रीड ले लें, आप 100% प्योर कईली पे काम ना करें, जो कम से कम भी आपको 50-55 हज़ार की ब्रीडर मादी खाली मिल जाए। उसका बच्चा आपने जो है मतलब कि आपने कम से कम भी ना तकरीबन 40-45 हज़ार का, 50,000 का सेल करना है। ब्रीडर के सर के ऊपर होता है, कोई इस तरह का बच्चा आ जाए तो उसको 60-65 हज़ार का भी सेल हो जाता है, अगर आपके पास अच्छी मादी होगी बहुत टॉप का। हाँ, अगर आपने कजली ब्रीड पे काम करना है 60-70%, 80% प्योर मादी रखें। और दूसरी बात कि ब्रीडर जो है ना, अगर 10 मादियों के बराबर एक ब्रीडर आपको, ब्रीडर जो है ना 101% प्योर आपने रखना है। तो बाकी जो है ना ये मतलब कि माड़ा मोटा जो है ना मुझे नाकिस इल्म जो भी है वही जो है ना मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो वहाँ पे आप लगा लें 24,000 का बच्चा, और यहाँ पे आप लगा लें चले 45,000 का बच्चा लगा लें, वही एक्सपेंस होना है। मतलब कि हमारे सराइकी में जो है ना कहावत भी है कि बेनस्ला बंदा या बेनस्ली जानवर जिसका कोई फ़ायदा ना हो, जानवर का तो नहीं, मतलब कि बेनस्ली जो भी चीज़ है ना वो उल्टा खाती भी ज़्यादा है। ये 100% जो है ना कन्फर्म बात है। तो ये जो अच्छी क्वालिटी की ये चीज़ें होंगी ना, चलें वो बराबर भी आप कर लें, बराबर जो है ना वो खाएं, तो प्रॉफिट जो है ना ये आपके सामने पड़े। इर्द गिर्द की किसी लोगों की बातें के पे ना जाएं। हर बंदा जो है ना अपने पेट पे हाथ मारता है, तो ये नहीं कि मतलब किसी की देखा देखी काम स्टार्ट कर दें। और हाँ, ये ना करेंगे यार ये इसके पीछे मतलब कितने जानवर खड़े हैं, ये सारा कुछ भाई सुबह बंदा मतलब कि उठता है, और यकीन करें कि 2 घंटे ये सारा काम वगैरह करके फिर जो है ना बंदा फारिग होता है। और जानवर को संभालना और ये केयर करना, फिर ब्रीडिंग ब्रीडिंग फार्म बनाना, ये कोई आसान काम नहीं है। आपने जब भी स्टार्ट करना है, मेरी लाइफ की सबसे बड़ी परचेजिंग जो है ना वो टोटल मेरे पास 3 जानवरों की है, सबसे बड़ी परचेजिंग लाइफ की। तो एक तो अच्छी क्वालिटी की चीज़ें आपको मतलब कि थोड़ी बहुत ही मिलती हैं, चाहे जितनी बड़ी भी इनकी मंडी पे आप चले जाएं।
तो आपने दो दो जानवर से मतलब कि वो करना स्टार्ट करना है। 2 जानवर ले आए, उसको मतलब कि हफ्ता 10 दिन आपने रख लिया, फिर 2 जानवर आपने ले आए, तो 2-2 करके आपने अपने ऊपर बर्डन वो करना है। फॉर एग्जाम्पल एक फट है ना, उसके ऊपर आप वज़न बढ़ाते जाएंगे, वो देखेंगे कि मतलब कितना जो है ना वज़न वो बर्दाश्त कर लगता है। फॉर एग्जाम्पल एक आप न्यू फार्मर हैं, लोगों को देखा देखी आपने डायरेक्ट 10-12 मादियाँ 20 मादियाँ ले आए, तो आसान काम नहीं है मैनेज करना। ऐसा करके अपने ऊपर वज़न बढ़ाएं, ना खुद अपना पैसा ज़ाया करें, ना जानवरों बेचारों को जो है ना तकलीफ़ दें। तो इस तरह जो है ना आप ये काम करें और इंशाल्लाह जो है ना आपको इंशाल्लाह आप प्रॉफिट में ही जाएंगे। और दूसरी बात, आपने अगर नफ़े में जाना है तो आपने सबसे बेस्ट जो करनी है, जिस चीज़ का सीज़न हो, फॉर एग्जांपल मूंगी का सीज़न है, मूंगी का मिसा आपने स्टॉक करना है। मूंगफली का सीज़न है, उस का मिसा जो है ना आपने स्टॉक करना है। फिर आप कहेंगे कहाँ से मिलेगा भाई, आप जो है ना डिफरेंट जो है ना आपने फिर ये सर्च करना है कहाँ कहाँ से आपको मिलेगा। हमारे पास तो मतलब कि 10-12 किलोमीटर यहाँ पे स्टॉक ही होते हैं। फॉर एग्जाम्पल वो बाहर से 500 मन ले जाते हैं, हमें 10,000 रुपये 1200 रुपये मन जो है ना वो देते हैं। खैर उनका एक्सपेंस वगैरह होता है, 700 आप लगा ले, 300-400 जो है ना प्रॉफिट भी जो है ना वो करते हैं। उसके अंदर भी 4-5 किलो जो है ना वो रेत होती है। तो खैर ये वो आपका यानी कि वो काम है, आपके काम से जो है ना वो स्टॉक करना है। तो दो लोगों की देखा देखी काम ना करें, एकदम से जो है ना जानवर ना बढ़ाएं। मैंने भी मतलब कि 2 जानवर से यकीन करना स्टार्ट किया था, वो भी 2 मेल थे। ऐसे ऐसे करके जो है ना मैंने जानवर बनाए बढ़ाए। तो अगर आपको अगेन जो है ना एक बात क्लियर करना चाहूँ कि अगर आपको जिस चीज़ का शौक़ है वही काम करें। जिस चीज़ के बारे में आपको बकरियों का शौक़ है, ले ना करें कि यार इसने फार्म बनाए हुए भेड़ों का, इतना प्रॉफिट कमा रहा है भाई, इसके पीछे बहुत ज़्यादा जो है ना नफ़े नुकसान भी होते हैं। तो कम से कम आज तक जो है ना मैंने 6 लाख प्लस का जो है ना घाटा मैंने झेला है, बर्दाश्त किया, लेकिन मुझे शौक़ था। तो बस वो जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की ज़ात का लाख लाख शुक्र है। तो ये जो है ना सारा कुछ यानी कि आपने मैनेज करना है, ये देखभाल के काम करना है। थोड़ा सा आपने स्टार्ट करना है, फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने ऊपर वजन बढ़ाते जाएँ। जब आपके पास 4-5 मादियाँ हो जाएँ तो आपने एक टॉप क्वालिटी की जो है ना ब्रीडर ले लेना। ब्रीडर आपने उस टाइम ले लें, देखना है कि आपने इनको मैनेज करना ईज़ी है या नहीं। तो जिन दोस्तों को ये बातें मेरी मतलब बुरी लगी हैं तो उनसे माज़रत, अगर लगी भी हैं तो उनका कोई इशू नहीं है। तो हल्की ब्रीड पे काम ना करें, 28, 30, 32 हज़ार वाली मादियाँ ना लेके आएँ। लो क्वालिटी की जिनके ब्रीडें पे जो है आप काम ना करें, कल को जिनको बच्चे सेल करना भी आपके लिए मुश्किल, और दूसरी बात कि उनका रेट भी कोई नहीं होगा, खाना उन्होंने बराबर ही है, घाटा आपको जो है ना उन्होंने देना है। तो उम्मीद है ये जो है ना आपको बातें जो है ना मेरी अच्छी लगी होंगी। ये जो है ना अपना एक्सपीरियंस मैंने शेयर किया है कि क्या क्या चीज़ें जो है ना मतलब कि डेली का नया नया एक्सपीरियंस होता है, बंदा देखता रहता है कि यार क्या क्या जो है ना हम इसमें गलत कर रहे हैं, क्या सही कर रहे हैं। जिस तरह से पहले जो है ना मैंने अपना नॉलेज आपके साथ शेयर किया है कि मैं मतलब कि छोटी बच्चियाँ ही लेके आता था, मतलब ये 2-3-4 महीने वाली, तो उनमें जो है ना टोटल मुझे जो है ना नुकसान ही हुए। डायरेक्ट ब्रीडर मादियाँ लेके आएँ, 8-10 महीने से लेकर 8 दांत तक आपको मादी मिल जाए तो आपने लेनी नहीं है। 70% 60% प्लस लेनी है, आपने कोशिश करनी है 70-80% आपको मिल जाए, वो जो है ना फिर बेहतर है। ब्रीडर पे आपने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना, बेशक आपको ढूंढने में 2 महीने भी लग जाएँ, उसके ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना। बड़ा टॉप का जो है ना ब्रीडर आपने ढूंढना है। तो अगेन जो है ना आपको बात कर रहा हूँ, 28, 30, 32 हज़ार वाले मादियों पे काम ना करें। हर बंदा अपने चक्करों में होता है, हर बंदा अपने पेट के ऊपर हाथ मारता है, आपको कहता है इसमें ये फ़ायदा है, इसमें ये फ़ायदा है। कोई भी फ़ायदा नहीं है भाई, अच्छी चीज़ों पे फोकस करें, जहाँ से भी लें। हाँ अगेन जो है ना मेरे साथ लोग रब्ता करते हैं कि भाई फ़ीमेल चाहिए, भाई फ़ीमेल्स इस टाइम तक अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद होल्ड कर रहा हूँ, और ना मेरा सेल परचेज़ का काम है, ना बाहर से जानवर लेके आके वो करना है, इनको मैनेज कर रहा हूँ। अल्लाह की ज़ात का लाख लाख शुक्र है। तो दोस्तों ये जो है ना कुछ बातें जो है ना मैंने क्लियर आपके साथ करनी थी, और ये भी जो कीमत मैंने आपको बताई है ये उसकी है कि आपके पास अगर बहुत टॉप क्वालिटी का यानी कि ब्रीडर होगा, अब महंगे भी बच्चे निकल आते हैं, वो आपको मैं इस तरह का नहीं कहता कि इतने महंगे जो है ना निकल आएंगे। वो जब आपके पास आएंगे, आपका एक्सपीरियंस हो चुका होगा, आपको खुद समझ आ जाएगी कि कल इन्होंने कितने का सेल हुआ है होने। तो ये जो है ना मतलब कि टॉप क्वालिटी के ब्रीडर और अच्छी क्वालिटी की मार्टी का जो है ना ये बच्चे पर मैंने वो करना है कि इतने का यानी कि कम अज़ कम जो है ना ये सेल होने प्लस भी हो सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अभी जो है ना जानवर मेरे साथ रेस्ट कर रहे हैं, ये खड़े हैं, और मैं जो है ना अभी पंखे के नीचे बैठा हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई थी। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।